पर आपको और आपके बच्चों को खांसी जैसी दिक्कत हो जाती है। इस दिक्कत से बचाव के लिए आपको कुछ आयुर्वेदिक उपाय बताऊंगा, नोट कर लीजिए। आपने करना क्या है, 2 मिलीग्राम हींग का पाउडर लेकर उसको 1 कप दूध में उबालकर दिन में कम से कम 2 बार लें। दूसरा, 1 चम्मच हल्दी पाउडर को 1 कप दूध में उबालकर उसमें शहद डालकर दिन में कम से कम 2 बार लें। तीसरा, 1 गिलास पानी में आधा चम्मच अदरक पाउडर डालकर उसको तब तक उबालें जब तक कप वाला पानी आधा ना रह जाए। फिर उसमें शहद डालकर उसको सोने से पहले लें। इन तीनों उपायों से जो भी आपको खांसी से दिक्कत आ रही है उससे काफ़ी हद तक आराम मिलेगा।